20 से 30% भी अगर काम आता है तो फ्रेशर के लिए बहुत अच्छा चांस है। और ये आपके शहर में पटना में ये इंटरव्यू होने जा रहा है 15 अप्रैल 2026 को। कंपनी का नाम है शोभा, आपने नाम सुना ही होगा, शोभा, जो कि दुबई की बहुत बड़ी कंपनी है। इसमें जो ट्रेड है, आपको डक्टमैन, इंसुलेटर, पाइप फिटर, प्लम्बर। सैलरी का रेंज आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा। यानी अगर फ्रेशर हैं तो 900 से 1000 तक लगाएगा, खाना फ्री है। और अगर आप रिटर्नर हैं तो 1050 से लेके 1150 तक लगाएगा। फ्रेशर और रिटर्नर दोनों कैंडिडेट चाहिए इसमें, 8 घंटे की ड्यूटी। और ये इंटरव्यू चलेगा पटना में अलवाहिद इंटरप्राइजेज में, जो कि नीचे एड्रेस दिया गया है, मोबाइल नंबर भी दिया गया है। तो आने से पहले आप कॉल कर लें, कंफर्म कर दें, अपना सीवी भेज दें, या फिर डायरेक्ट इंटरव्यू वाले दिन भी आके विजिट कर सकते हैं।